आज होने वाला है बहुत ही खतरनाक और टक्कर वाला टोचन। दो खतरनाक खिलाड़ियों के बीच में एक तरफ है हमारा बेशुमार ताकत का राजा स्वराज 855 और दूसरी तरफ है हमारा कभी ना हारने वाला न्यू हॉलैंड 3630। अगर आप न्यू हॉलैंड को सपोर्ट करते हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में न्यू हॉलैंड लिख देना। हमारे स्वराज को सपोर्ट करना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। टोचन हो गया स्टार्ट। तो लगता है हमारा न्यू हॉलैंड ही जीतेगा, लेकिन दोस्तों हमारा स्वराज 855 हार जाए ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। हो गया सी जदों हुंदा सी मैं 18